Good morning, my dear students. This is Dr. Sakshi Mittal welcomes you all to the world of English literature. Today I will teach you When You Are Old, written by W.B. Yeats. As usual, firstly I want to tell you about the poet. William Butler Yeats is one of the modern English poets. He fell in love with Maud but could not marry her. He wrote a few poems in the memory of Maud. He was also influenced by Indian literature and philosophy. He received Nobel Prize for Literature in 1923. In this love lyric, When You Are Old, he addressed to his beloved Maud. In this poem, Yeats sings of the spiritual love as contrast with the love that is based on physical attraction. He said, physical love vanishes with the passage of time, but his love for his beloved is deeper and spiritual. Such kind of love always remains fresh in the memory. Let's begin the poem. When you are old and grey and full of sleep, and nodding by the fire, take down this book and slowly read and dream of the soft look your eyes had once and of their shadows deep. In these lines, poet asks his beloved to think sometimes of her youth when she has grown old. इन लाइंस में पोइट अपने बिलवर्ड को कहते हैं कि भी जब तुम बूढ़ी हो जाओगी तो कभी कभी अपनी यंग एज के बारे में भी सोचना। तो वो उन्हें कैसे कहते हैं कि भी जब तुम बूढ़ी हो जाओगी, तुम्हारे बाल सफ़ेद हो जाएंगे, तुम नींद से भरी हुई फायर प्लेस के पास बैठी हुई ऊँघ रही होंगी। टेक डाउन दिस बुक, तब तुम इस बुक को पढ़ना। विच वन बुक? अ बुक ऑफ द पोएम्स रिटन बाय W.B. Yeats। एंड स्लोली रीड, क्या कहते हैं? बिल्कुल धीरे धीरे इस बुक को पढ़ना। एंड ड्रीम ऑफ द सॉफ्ट लुक, यहाँ ड्रीम का मतलब है कि अपने पास्ट के बारे में सोचना। व्हेन शी वॉज वेरी ब्यूटीफुल। योर आइज हैड वंस एंड ऑफ देयर शेडोज डीप, और उस टाइम के बारे में सोचना जब तुम्हारी आइज़ जो हैं बहुत ही डीप एंड ब्लैक दिखाई देती थी। एंड देयर वॉज अ हार्ट वार्मिंग एक्सप्रेशंस इन देम, और तुम्हारी आंखों में बहुत ही जोश भर देने वाले एक्सप्रेशंस होते थे। मीन्स टू से अपनी यंग एज के बारे में सोचना। इन दीज लाइन्स पोइट कॉन्ट्रास्ट द ब्यूटी ऑफ हर बिलवर्ड with an imaginary picture of her in her old age. How many loved your moments of glad grace, and loved your beauty with love false or true? But one man loved the pilgrim soul in you, and loved the sorrows of your changing face. Again in these lines, poet asks his beloved to think of her youth when she has grown old. क्या कहते हैं poet? How many loved? भाई जब तुम यंग थी, ब्यूटीफुल थी, तो तुम्हें बहुत से मैन प्यार करते थे, तो तुम उसके बारे में सोचना। भाई व्हेन यू वर यंग एंड ब्यूटीफुल, मैनी मैन एडमायर्ड योर ब्यूटी, मैनी ऑफ देम लव्ड योर ब्यूटी ओनली, विद लव फॉल्स और ट्रू, सम ऑफ देम वर जेन्युइन वाइल अदर्स वर फॉल्स लवर्स। भाई कुछ तो तुम्हें सच्चा प्यार करते होंगे और कुछ झूठा भी करते होंगे। बट वन मैन लव्ड द पिलग्रिम सोल इन यू, पिलग्रिम सोल का यहाँ क्या मीनिंग है? इंटरनल लव। लेकिन क्या कहते हैं येट्स? बट देयर वॉज वन मैन, दैट इज द पोइट हिमसेल्फ, हु हैड अ स्पिरिचुअल लव फॉर हर, जो कि तुमसे कैसा प्यार करता है? स्पिरिचुअल। ही लव्ड हर सोल नॉट हर बॉडी, मैं तुम्हारी आत्मा से प्यार करता हूँ, तुम्हारी बॉडी से नहीं। व्हेन शी विल बिकम ओल्ड, शी विल रिमेंबर डैट दिस मैन लव्ड हर नॉट ओनली इन हर यूथ बट एट एवरी स्टेज ऑफ हर लाइफ। खुद के बारे में कहते हैं कि जब तुम बूढ़ी हो जाओगी तब तुम ये सोचकर खुश होना कि तुम्हारे इतने सारे लवर्स में से एक आदमी ऐसा भी था जो ना केवल तुम्हारी यंग एज में तुमसे प्यार करता था, बल्कि तुम्हारी लाइफ की हर स्टेज में वो तुमसे प्यार करता है। ही लव्ड हर इवन व्हेन हर फेस एक्सप्रेस्ड सोरो एंड ग्रीफ, वो तुमसे तब भी प्यार करता है जब तुम्हारे चेहरे से सिर्फ उदासी और दुख ही झलकता है। पोइट मीन्स टू से डैट ही विल लव हिज बिलवर्ड इवन व्हेन हर यूथ हैज़ लेफ्ट हर। एंड बेंडिंग डाउन बिसाइड द ग्लोइंग बार्स मर्मर अ लिटिल सैडली हाउ लव फ्लेड and paced upon the mountains overhead, and hid his face
amid a crowd of stars. Again in these lines, poet tell his beloved that when she will become old, she should picture to her mind the difference between what she was and what she is. क्या कहते हैं पोइट, देखो, जब तुम बूढ़ी हो जाओगी तुम फायर प्लेस के पास झुकी हुई बैठी होंगी, मरमर बड़बड़ा रही होंगी, अ लिटिल सैडली, तुम कैसे स्टेट में होगी, इन अ स्टेट ऑफ मेलेंकली, उदासी से भरी हुई। जब तुम बूढ़ी हो जाओगी फायर प्लेस के पास बैठकर बड़बड़ा रही होंगी कि मैं क्या थी और अब मैं क्या हो गई हूँ। और क्या कहोगी, हाउ लव फ्लैड, फ्लैड होता है भाग जाना, पेस्ट होता है चले जाना। आप क्या रिकॉल करोगी कि वी शी विल सैडली रिकॉल हाउ ऑल हर लवर्स एक्सेप्ट वन हैव प्रूव्ड इनकॉन्स्टेंट, कि भाई सिर्फ एक, और वो एक कौन है, पोइट। पोइट को छोड़कर मेरे सारे के सारे लवर्स जो थे वो कैसे इनकॉन्स्टेंट प्रूव हुए, मीन्स टू से वो मुझे छोड़कर चले गए। ऑल देयर लव हैज़ फ्लैड एंड हिडन अमंग द माउंटेन्स एंड द स्टार्स, उनका प्यार जो है पता नहीं कहाँ पहाड़ों में सितारों में खो गया है। लेकिन पोइट क्या कहते हैं, बट द ओनली वन poet kept loving her although she had become old. The poet's love for the Morgon, for her beloved, is spiritual, not physical. I hope you all are able to understand the poem very well. This poem is addressed to the poet's beloved Morgon. Theme of the poem is true love. Poem tells us that a true lover does not love only the outer beauty of his beloved, he loves her pure soul. He does not love only her charming smile, he loves even the sorrows of her face. In this poem, poet asks his beloved to imagine the time when she is old. Then she will remember that many persons loved her beauty, but they were false lover. She will remember among them only the poet was a true lover. He didn't love her body, but her soul. Spiritual love के ऊपर stress दिया गया है as compared to the physical love. Do like, share and subscribe the channel. Keep learning, keep growing till the time we meet next in the next video. Thank you.